क्या आप चाहते हैं खुराटों से निजात? आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एंटी स्नोरिंग मेडिसिन्स। ये मेडिसिन्स आप हमारे क्लिनिक से मंगवा भी सकते हैं और क्लिनिक से आकर ले भी सकते हैं। इन मेडिसिन्स को कम से कम आप 1 माह यूज़ करें, इंशाल्लाह ताला 1 माह में आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। इस फार्मूले में 2 मेडिसिन्स यूज़ होती हैं, डिस्कस और ओपियम। दोनों कोशिश करें शौबे जर्मनी की लें। अल्लाह पाक तमाम मरीज़ों को शिफाए कामिला अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।